जब समय आएगा तो सबसे ऊंचा, सबसे बड़ा और सबसे लंबा छला हम ही मारेंगे। दुनिया ते बापू खड़ा बैकनी भीड़ तो अलग बिल्लो साडा तट रहकनी यारी अज चलिया ने लिमिटेड पैकनी। जब समय आएगा तो सबसे ऊंचा, सबसे बड़ा और सबसे लंबा छला हम ही मारेंगे। दुनिया ते बापू खड़ा बैकनी भीड़ तो अलग बिल्लो साडा तट रहकनी यारी